नमस्कार फ्रेंड, मैं हूं जेएल माता फ्रॉम टेक्निकल पीसेस। और आज जो टॉपिक लेके आए हैं वो है लेनोवो थिंकपैड। लेनोवो थिंकपैड टी सीरीज लैपटॉप का कीबोर्ड रिप्लेसमेंट कैसे करें, बहुत ही आसानी से आप लोग को दिखाएंगे आज इस वीडियो में। चलिए आपको वीडियो में दिखाते हैं। ये है थिंकपैड लैपटॉप। ये टी सीरीज का थिंकपैड लैपटॉप है। तो आज जो वीडियो में दिखाने वाले हैं कि टी सीरीज का थिंकपैड का लैपटॉप जो है उसका कीबोर्ड को कैसे रिप्लेस करेंगे। ये रिप्लेस करना इतना आसान नहीं है, इसका कीबोर्ड ओपन करना। तो फर्स्टली क्या करना होगा, देखिए। फर्स्टली इसका बैटरी को रिमूव करना होगा। बैटरी रिमूव करने के लिए दोनों साइड का नोच जो है उसको थोड़ा साइड में घसका देना है, दोनों साइड को। उसके बाद बैटरी को ओपन करना है टान के। ओपन हो गया बैटरी। अब चलिए कीबोर्ड की ओर चलते हैं। अब यहाँ पे बाहर में कोई स्क्रू नहीं है, इसका अंदर में 6 स्क्रू है। देखिए दो साइड में 2 नोच दिया हुआ है, इस गैपिंग है। इस गैपिंग में ये है कि इसको पुश करना है। कैसे पुश करना है और पुश करके क्या करना होगा देखते रहिए। ये कीबोर्ड का अंदर में 6 स्क्रू मिलेगा आपको, देखिए दिख रहा है। थोड़ा उसको स्लाइड घसकाने के बाद उसमें दिख रहा है। इस साइड में भी 1 2 और 1 3, इधर भी 3 है और उस साइड में भी 3 है। टोटल 3 6 स्क्रू मिलेगा। अब इसको देखिए स्लाइडली किस टाइप का घसका रहा हूँ। टोटली आपको दिखाएंगे कैसे इसको रिमूव करेंगे। अगर ये चीज़ अगर नहीं जानोगे तो आप कीबोर्ड 100% तोड़ोगे। तो कीबोर्ड अगर नहीं तोड़ना है, ठीक से इसको सही से इसको निकालना है या रिमूव करना है, तो आइए आपको पूरा कंप्लीटली मेरा वीडियो देखिए शुरू से लेकर अंत तक। आप इजीली अपना प्रॉब्लम को फिक्स कर सकते हैं। इसको स्क्रू को निकाल देते हैं। इसको भी वो निकलेगा नहीं, खाली लूज होगा, उसको वहीं पे अंदर ही में ही रहेगा, खाली लूज, उसको लूज कर देना है। देखिए हो गया कीबोर्ड रिप्लेस। आप अब इसको धीरे धीरे इसको निकालना है। बहुत आराम से करना होगा, हड़बड़ाना नहीं है, क्योंकि ये थिंकपैड जो सीरीज है ना, काफ़ी अच्छा सीरीज है और कॉम्प्लिकेटेड है। इतना इजीली कीबोर्ड इसका नहीं निकल सकते हैं। जो अदर्स मॉडल में जैसा होता है वैसा ही नहीं है। देखिए इसको धीरे से, अगर आपको इस तरीका नहीं पता रहेगा तो 100% आप कीबोर्ड को तोड़ दोगे। तो तोड़ना नहीं है ना, इसको इजीली निकालना। अभी देखिए दोनों कनेक्टर को आराम से निकाल दिए। अभी हो गया मेरा कीबोर्ड। इसको आप न्यू कीबोर्ड रिप्लेस कर सकते हैं, या इस कीबोर्ड में अगर कुछ प्रॉब्लम है तो उसको आप रिपेयर कर सकते हैं। वेरी इजीली इस प्रॉब्लम को फिक्स कर सकते हैं। थैंक्स फॉर वॉचिंग। प्लीज़ subscribe, like and share my channels. Thank you. Bye bye.